अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हमारे पास प्रीमियम क्वालिटी कार वॉशर आया है जिसे आप अपनी गाड़ियों को वॉश करने के लिए या अपने सोलर पैनल को वॉश करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसकी खास बात क्या है, इसके अंदर बिल्ट इन बैटरी आती है जिसे आप रिचार्ज करके यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ बॉक्स में आपको इसकी तमाम तरह एक्सेसरीज मिल जाती हैं और ये ब्रीफ केस के साथ आता है। इसका पाइप, इसकी तमाम नोजल्स, आप इसका प्रेशर देखें एक दफ़ा, इंतहाई तेज इसका प्रेशर है। आप इसका फॉर्म देख सकते हैं कितना ज़्यादा थिक है। जिस भाई को भी चाहिए हो हमारे नीचे दिए गए व्हाट्सएप पे हमसे रब्ता कर सकते हैं।